Hey guys, my name is Gaurav. Today's topic is Zener diode and avalanche ब्रेकडाउन में क्या अंतर होता है। जेनर ब्रेकडाउन और एवलांचे ब्रेकडाउन में क्या अंतर होता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे तो क्वेश्चन हमारा क्या है, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन जेनर एंड एवलांचे ब्रेकडाउन। तो हम क्या करेंगे, पहले इसका पार्टीशन कर लेंगे। एक तरफ जेनर ब्रेकडाउन लिखेंगे, एक तरफ एवलांचे ब्रेकडाउन लिखेंगे। ये करीबन 5 नंबर का क्वेश्चन आएगा और 5 नंबर में 5 पॉइंट इनफ होते हैं। पॉइंट वाइज लिखिएगा तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा, क्योंकि आप अगर पैराग्राफ वाइज लिख दोगे तो नंबर उतने मिलते हैं बट कम मिलते हैं। तो आप इसको पॉइंट वाइज लिखिएगा। तो पॉइंट वाइज कैसे लिखना है, तो आपको क्या करना है, द प्रोसेस इन विच द इलेक्ट्रॉन्स मूव अक्रॉस द बैरियर फ्रॉम द बैलेंस बॉन्ड टू पी टाइप टू कंडक्शन बॉन्ड ऑफ एन टाइप इज नोन एज जेनर ब्रेकडाउन। तो इसमें क्या होता है कि जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो मूव करते हैं जो पोटेंशियल बैरियर होता है डिप्लीशन लेयर के उधर से। तो वो जो पी टाइप होता है उसके अंदर होल्स होते हैं, तो वो क्या करता है, कंडक्शन बॉन्ड की तरह वर्क करता है। और एन टाइप हमारा जेनर ब्रेकडाउन, मतलब एन टाइप इलेक्ट्रॉन देता है और वो कंस्ट्रक्टिंग बॉन्ड की तरह वर्क करता है। इसको हम जेनर ब्रेकडाउन कहते हैं। और इसमें क्या है, द प्रोसेस ऑफ अप्लाइंग हाई वोल्टेज एंड इंक्रीज द फ्री इलेक्ट्रॉन्स इन सेमी कंडक्टर एंड इंसुलेटर मटेरियल इज कॉल्ड एज अ एवलांचे ब्रेकडाउन। तो ये क्या होता है, इसके अंदर जो हम करंट हाई वोल्टेज देते हैं, जेनर डायोड में आपको पता होगा हम लोग लो वोल्टेज देते हैं, उतने में 5 से 8 के बीच में काम चला लेते हैं। और इसमें क्या करना पड़ता है, हमें 8 से ज़्यादा वोल्टेज देना पड़ता है, तो इसको हाई बोल देते हैं। ज़्यादा हाई नहीं होता है बट होता है हाई, तो हाई हो गया ना, उससे तो ज़्यादा हो गया, तो हाई हो गया। तो इसमें फ्री इलेक्ट्रॉन्स निकलते हैं जो कि सेमी कंडक्टर से निकलते हैं। तो सेमी कंडक्टर तो वो होता ही है, बट इसमें जो इंसुलेटर वर्क करता है, जैसे कि जो इलेक्ट्रॉन्स निकलते हैं बट कम निकलते हैं, इसलिए इसको इंसुलेटर मटेरियल, इंसुलेटिंग मटेरियल भी कह देते हैं। तो उसको एवलांचे ब्रेकडाउन कहते हैं। अब सेकंड पॉइंट पे आते हैं, जेनर ब्रेकडाउन वोल्टेज ऑफ 5 to 8 वोल्टेज। जो जेनर ब्रेकडाउन वोल्टेज होता है, जो जहाँ पे जेनर ये ब्रेक होता है, ये VZ, ये जहाँ पे ब्रेक होता है उसको हम जेनर ब्रेकडाउन वोल्टेज बोलते हैं, जो कि 5 से 8 वोल्ट काफ़ी होता है। एवलांचे ब्रेकडाउन VA ग्रेटर देन 8 वोल्टेज, सॉरी ये 2 बार लिख दिया है, ये यहाँ पे इसको कट कर देते हैं। ग्रेटर देन 8 वोल्टेज, जो ये ग्रेटर देन 8 वोल्टेज होता है। और इंक्रीजिंग इन टेम्परेचर डिक्रीजिंग द ब्रेकडाउन वोल्टेज। तो हम क्या करते हैं, जब इस जेनर डायोड में क्या होता है कि इंक्रीज, जब क्या कहते हैं टेम्परेचर इंक्रीज होता है तो वोल्टेज डिक्रीज हो जाता है। वोल्टेज पे कोई असर नहीं पड़ता है ज़्यादा, जो इलेक्ट्रॉन्स निकलना होता है वो फास्टली निकलने लगते हैं जैसे ही हम टेम्परेचर को इंक्रीज करते हैं। और इसमें क्या होता है, द इंक्रीज इन टेम्परेचर, हम टेम्परेचर को इंक्रीज करते हैं तो इंक्रीज द ब्रेकडाउन वोल्टेज। तो ब्रेकडाउन वोल्टेज इसका और बढ़ जाता है। मतलब कि आप समझे नहीं होगे, तो मतलब आपको बताता हूँ। जैसे कि हमने इसका टेम्परेचर इंक्रीज किया तो ये VZ अगर 5 वोल्ट पे ब्रेकडाउन हो रहा है तो क्या होगा, ये 4 वोल्ट पे हो जाएगा अगर हम इसका टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे। और एवलांचे में क्या होगा कि एवलांचे में अगर हम इंक्रीज करते हैं टेम्परेचर तो ये बढ़ जाएगा। ये 8 की पे अगर हो रहा था तो ये 9 पे होगा। तो आपको समझ गए आप, ये चीज़ कहने का मतलब है। इट्स एक्वायर इन डायोड दैट आर हैवली डोप्ड। ये हैवली डोप्ड होता है, ये लो डोप्ड होता है लाइटली, ये तो मैं पता ही था आपको। इट्स एक्वायर इन डायोड दैट आर लाइटली डोप्ड, इतनी बात तो पहले से ही बता दी। एक्वायर ड्यू टू इम्पैक्ट आयनिकेशन और एक्वायर ड्यू टू स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक इफेक्ट। क्वांटम टनल, ये टनल है, तो ये टनल होगा यहाँ पे। तो ये क्या करता है कि इसमें ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी, और अगर ना समझ में आई हो तो इसको समझने के लिए मैं आपको बताऊं। आप क्या कीजिएगा,
आप इससे रिलेटेड मैं वीडियो डाल चुका हूँ। इसके पहले जो मैंने वीडियो डाली थी उसमें मैंने जेनर ब्रेकडाउन और एवलांचे ब्रेकडाउन दोनों पढ़ाए हैं, मतलब पूरा एक्सप्लेन किया है। तो उसको देख लीजिएगा, उसके बाद आपको ये पूरा समझ में आएगा। और नहीं तो इसी को 2-3 बार वीडियो रिपीट कीजिएगा, पूरा समझ में आ जाएगा। तो हमने यहाँ पर यूनिट ख़त्म हो गई है। तो अब हम कौन सी यूनिट पढ़ें आप कमेंट भी कर सकते हो, वरना मैं 5th यूनिट स्टार्ट करने वाला हूँ। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं किसी और टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अलविदा।